वेलकम टू रोशी हयात किचन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज हम बनाएंगे आलू दम बिरयानी, जो कि मैं प्रेशर कुकर में बनाऊंगी। ये बहुत जल्दी बन जाती है और खाने में बहुत टेस्टी भी होती है। तो आप मेरी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, और मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन है उसे क्लिक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, और साथ ही बेल आइकन का जो बटन है उस पर भी क्लिक कीजिए। ऐसा करने से मेरे वीडियो से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिलेगा, और ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए आप सामान नोट डाउन कर लीजिए। यहाँ पर मैंने चावल लिए हैं, यहाँ करीब 1.5 गिलास चावल लिया है। इसको अच्छे से मैंने वॉश करके पानी में भिगो दिया है। आप यहाँ पर कोई भी चावल यूज कर सकती हैं, जो भी आप यूज करते हैं। इसमें कोई ऐसी पाबंदी नहीं है कि आप इसमें बासमती चावल चावल लें या कोई और भी चावल लें। आप जो भी चावल आप बिरयानी बनाने में यूज करते हैं, आप यहाँ पर वो चावल ले सकते हैं। तो यहाँ पर 1.5 गिलास मैंने चावल लिया है, उसको अच्छे से वॉश करके पानी में सोक कर दिया है 10 मिनट के लिए। आलू लिए हैं, पोटैटो, इसको भी अच्छे से वॉश करके स्टेनर पर रख दिया था मैंने पानी सूखने तक। तेज पत्ता लिया है, बे लीफ, अनियंस है, प्याज को ऐसे स्लाइस में कट कर लिया है। टमाटोस लिए हैं, टमाटर, इसको भी ऐसे बारीक कट कर लिया है। ग्रीन चिली है, हरी मिर्च, कर्ड लिया है, दही, जिंजर गार्लिक पेस्ट है, लहसुन अदरक का पेस्ट। यहाँ पर मैंने शान का बिरयानी मसाला लिया है, आप किसी भी ब्रांड का बिरयानी मसाला यूज कर सकते हैं। नमक है, सॉल्ट, हल्दी पाउडर है, टर्मरिक पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर है, रेड चिली पाउडर। यहाँ पर थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं मैंने। इसमें एक ये जावित्री है, एक दालचीनी है, एक मोटी इलायची है, और थोड़ा सा जीरा लिया है, यानी कि क्यूमन सीड्स, मेस है, सिनेमन स्टिक है, ब्लैक कार्डमम है, और बाकी के मसाले मेरे बिरयानी मसाले में ऐड हैं, इसलिए मैंने इसमें मसाले नहीं लिए, क्योंकि जिस ब्रांड का मैंने बिरयानी मसाला लिया है उसमें सारे मसाले हैं। ये देखिए, आपको दिखाई दे रहे होंगे। ये काली मिर्च है, ये छोटी इलायची है, लौंग है, इसमें सारे मसाले इसमें मिक्स आते हैं मार्केट से ही। तो ये वो वाला मसाला है। मिंट लीव्स है, पुदीना पत्ता, कोरिएंडर लीव्स है, धनिया पत्ता। थोड़ा सा ऑयल लेंगे हम इसको बनाने के लिए, केवड़ा वाटर का यूज करेंगे। इसको बाद में इसमें डालेंगे, इससे इसका टेस्ट फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। देखिए, यहाँ पर गैस पर मैंने प्रेशर कुकर पैन रख दिया है। अब इसमें हम ऑयल डालेंगे। देखिए, ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें हमें कटे हुए आलू डाल देंगे। देखिए, आलू हमने इसमें डाल दिए हैं। इसे 1-2 मिनट तक हम फ्राई करेंगे, क्योंकि फ्राई करने से इस बिरयानी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसे फ्लेम को हमने हाई पर कर रखा है, बस 1-2 मिनट के लिए इसे फ्राई करना है इसे हमें। देखिए, आलू फ्राई हो गए हैं, इसे हम निकाल लेंगे। देखिए, सारे आलू हमने इसमें से निकाल लिए हैं। अब इसमें हम ये तेज पत्ता डालेंगे, और ये जो खड़े मसाले हमने निकाले थे सारे वो डाल देंगे। इसको एक मिनट के लिए बस हम हल्का सा भूनेंगे लो फ्लेम पर। देखिए, मसाले ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। इसका ऑयल में इसका जो है फ्लेवर वो आ गया है। अब इसमें हमें कटी हुई प्याज डाल देंगे, इसको भी हल्का फ्राई करेंगे हम। फ्लेम अब हमने जो है हाई पर कर रखी है, इसको सॉफ्ट होने तक हमें फ्राई करना है। देखिए, प्याज इसमें थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है। अब इस स्टेज पर हम इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल देंगे, इसको भी अच्छा से हम भून लेंगे इसकी रॉ स्मेल के खत्म होने तक। अब इसमें हम मसाले ऐड कर देंगे। इसमें सबसे पहले हम हल्दी पाउडर डालेंगे। ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर आपको व्हाइट बिरयानी पसंद है तो आप हल्दी को अवॉइड भी कर सकते हैं, इसको स्किप कर सकते हैं। लेकिन मुझे थोड़े से इसमें कलर आता है, येलो कलर, तो वो बिरयानी अच्छी लगती है, तो इसलिए मैंने उससे वो डाला है। थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इन दोनों को मसालों को इसमें अच्छे से भून लेंगे, और इसमें हरी मिर्च डालेंगे हम, टमाटर डाल देंगे, इसे मिक्स करेंगे मसाले में। नमक डालेंगे हम मसालों को, टमाटर को गलाने के लिए। इसे हम अच्छे से भून लेंगे नमक डाल के, जैसे टमाटर हमारे बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए और अच्छा सा मसाला तैयार हो जाए। ये देखिए, मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है, ऑयल जो है सेपरेट हो गया है। अब इस स्टेज पर हम इसमें बिरयानी मसाला ऐड कर देंगे, इसे मिक्स करेंगे।
फ्लेम को हमने बिल्कुल लो पे कर दिया है। अब इसमें हम ये दही ऐड करेंगे, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें मसाले में हम। देखिए बिरयानी में मसाला और दही अच्छे से मिक्स हो चुका है, ऑयल दोबारा सेपरेट हो गया। अब इस स्टेज पर हम इसमें ये जो आलू फ्राई करके रखे थे वो डाल देंगे, इसको मिक्स करेंगे मसाले में। अब हम इसको कवर करके रख देंगे तक बस 2 मिनट के लिए, लो टू मीडियम फ्लेम पर। और इसको पूरा कवर नहीं करना, बस हम इसे इतना कवर करेंगे कि थोड़ा सा इसमें से ये जगह रहे और मॉइस्चर जो है वो निकल जाए, इसमें से भाप इसके अंदर ही ना रहे। तो बस इसको इतना कवर करके हम रख देंगे तकरीबन 2 मिनट के लिए, जैसे आलू में मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए। और उसके बाद इसमें चावल डालेंगे। देखिए तकरीबन 2 मिनट हो चुके हैं, ये सब मसाला आलू में अच्छे से मिक्स हो गया। अब इस स्टेज पर हम इसमें चावल डाल देंगे जो कि हमने धो के रख रखे हैं। देखिए चावल इसमें हमने डाल दिए हैं। अब इसमें हम ये हरा धनिया डाल देंगे, पुदीना पत्ता डालेंगे, इन सबको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। देखिए चावल में मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम पानी डालेंगे। बस पानी का आप ध्यान रखिए क्योंकि जिस गिलास से आपने चावल का मेजर किया था उसी गिलास से आपको पानी डालना है। मैंने इस वाले गिलास से चावल को नापा था, अब इसी गिलास से हम पानी को भी डालेंगे। बस 1 गिलास अगर हमने चावल लिया है तो हमें 1.5 गिलास पानी डालना है। उसी हिसाब से आप पानी डालिए जितने आप चावल ले रहे हैं। देखिए हमने इसमें पानी डाल दिया है। मैंने तकरीबन 1.5 गिलास चावल लिया था तो उसमें 2.25 गिलास पानी डाला है। अब इसको हम कवर करके रख देंगे इसकी लिड लगाकर, इसको 2 सीटी आने तक। और 2 सीटी आने के बाद में हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसका प्रेशर जो अपने आप रिलीज होने देंगे। हमें हाई फ्लेम पर 2 सीटी लेनी है। देखिए इसमें 2 सीटी अच्छे से आ चुकी थी। उसके बाद हमने फ्लेम को ऑफ कर दिया और इसका विजिल अपने आप निकलने दिया। अब इसका हम ढक्कन खोल कर देखेंगे। ये देखिए बिरयानी हमारी बिल्कुल तैयार हो गई है, इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इसको हल्के हाथों से हम बस ऐसे चला देंगे। इसमें से थोड़ा सा केवड़ा वाटर हम डालेंगे खुशबू के लिए। इसको फिर कवर करके रख देंगे हम तकरीबन 5 मिनट के लिए, जिससे अच्छे से सेट हो जाए बिरयानी और खुशबू भी इसमें आने लगे। उसके बाद इसे हम डिश आउट करेंगे। ये देखिए आलू बिरयानी बिल्कुल रेडी है। इसको प्रेशर कुकर में आप बनाइए, ये बहुत जल्दी बन जाती है और खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। आप इसको इस गरम गरम बिरयानी को रायते या और सलाद के साथ सर्व कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसको जरूर बनाइए और एंजॉय कीजिए। मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो हमेशा की तरह मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें, दुआओं में याद रखें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अल्लाह हाफिज।